चलिए वैग 7 का हॉर्न। अरे आगे है, वहाँ है, इधर आओ, इधर। तो दोस्तों फ़िलहाल नौचंदी एक्सप्रेस का डिपार्चर है देवबंद से। और ALP ने ज़्यादा लंबा फ्लैग नहीं किया। तो वैग 7 होने से अब इसकी स्पीड जो है 100 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी 110 से घटकर। तो देवबंद है, देवबंद में नया ट्रैक बना है टूवर्ड्स रुड़की वाया झबरेड़ा। तो कल CRS है उसका, और देखते हैं CRS पास होता है या नहीं।